আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলিহিল আমিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহাবিহি আজমাইন আম্মা বাদ। ক্বালা আল্লাহু সুবহানাহু ওয়া তাআলা ফি কালামিহিল মাজীদ, মান আমিলা সালিহান মিন যাকারিন আও উনসা ওয়া হুয়া মুমিন ফালানুহইয়ান্নাহু হায়াতান তাইয়্যিবা ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال سبحانه وتعالى في مقام آخر: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة زنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. محترم بزرگو, نوجوان ساتھیو, پردہ نشین ماں اور بہنوں, عزیز بچوں اور بچیوں, حمد و صلات کے بعد سورہ نحل کی جس آیت مبارکہ اور سورہ طہٰ کی جس آیت مبارکہ کی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے, ان آیات مبارکہ کی روشنی میں آج ہم انسانی زندگی پر گناہوں کے برے اثرات, اس موضوع کے متعلق کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے اس دعا کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات, صحیح بات, کتاب و سنت کی بات آپ تک پہنچانے, ہم سب کو سننے, سمجھنے اور اخلاص اللہیت کے ساتھ کتاب و سنت کے ان تمام تعلیمات و احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, آمین تقبل یا رب العالمین۔ میرے بھائیوں, بزرگوں, میری ماں اور بہنوں, یہ بات ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں کہ دنیا کا ہر انسان گنہگار ہے, خطاکار ہے, دنیا کے تمام انسانوں سے گناہ کے کام وقتاً فوقتاً ہوتے رہتے ہیں۔ یہ انسان کی فطرت, اس کی جبلت میں شامل ہے کہ انسان سے گناہ کے کام ہوں گے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون, کہ دنیا کا ہر انسان خطا کار ہے, دنیا کے ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں, گناہ کے کام سرزد ہوتے رہتے ہیں, لیکن ان گنہگاروں میں, ان خطا کاروں میں سب سے اچھے اور بہتر لوگ وہ ہیں جن سے جب کوئی غلطی ہو جاتی ہے, کوئی گناہ کا کام, کوئی معصیت کا کام ہو جاتا ہے, فوراً اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اللہ کے حبیب کا فرمان کہ اگر انسانوں سے گناہ کے کام نہ ہوں تو اللہ رب العالمین انسانوں کو ختم کر کے, اس دنیا سے ان کا خاتمہ کر کے ایسی مخلوق کو اس دنیا کے اندر پیدا کرے گا جس سے گناہ کے کام ہوں گے, جو گناہ کریں گے لیکن اس کے بعد اپنے رب کی طرف رجوع کریں گے, اپنے اللہ سے, اپنے پروردگار سے اپنے گناہوں کی معافی اور بخشش طلب کریں گے۔ ایسے لوگ اللہ کے ہم پسندیدہ ہیں, محبوب ہیں, جن سے اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے, کوئی گناہ کا کام ہو جاتا ہے تو وہ اپنی اس غلطی پر ڈٹھائی نہیں کرتے, سینہ زوری نہیں کرتے, بلکہ فوراً اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو اللہ پسند فرماتا ہے, ایسے لوگ اللہ کے اب محبوب اور پسندیدہ ہیں۔ اللہ کا فرمان ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں اور پاک و صاف رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ میرے بھائیو بزرگو, دنیا کا ہر انسان خطا کار ہے, اور انسانوں کے ساتھ ساتھ جو دنیا کی سب سے اچھی مخلوق ہم انسان ہیں, ہم انسانوں میں بھی کئی مراتب ہیں, درجے ہیں, اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام جو اس دنیا کے سب سے افضل ترین لوگ تھے, جن پر اللہ رب العالمین نے اپنے کلام کو بھی نازل فرمایا اور اپنے فرشتوں کا بھی نزول فرمایا اور ان کے ذریعے سے ہمیں اس دنیا کے اندر اچھے کام کرنے کا حکم دیا, ان انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام سے بھی وقتاً فوقتاً یا کبھی کبھار چھوٹی موٹی غلطیاں ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام جو ابو البشر ہیں, تمام بنی نوع انسان کے باپ ہیں, ان سے ایک غلطی ہوئی۔ کیوں, کون سی غلطی؟ اللہ رب العالمین نے
जन्नत के अंदर उनको अथॉरिटी दी थी, पावर दी थी, ताकत दी थी कि ए आदम और तुम्हारी बीवी हव्वा तुम जन्नत के अंदर रहो, जो चाहो खाओ और पियो, जैसी चाहो जिंदगी गुजारो, लेकिन तुम फला दरख्त के करीब मत जाना। وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया कि हमने आदम को और उनकी बीवी हव्वा को अथॉरिटी दी थी, ये पावर दिया था कि तुम जन्नत के अंदर जाओ, जो तुम्हारे दिल के अंदर आए खाओ और पियो, लेकिन फला दरख्त के करीब मत जाना। लेकिन क्या हुआ, शैतान के बहकावे में आकर के, ये शैतान जो हमारा खुला हुआ दुश्मन है, जिसके बारे में अल्लाह का फरमान इन्नश शैतान लकुम अदुउन फत्तखिदूहु अदुआ, ये शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, तुम इसको अपना दुश्मन समझो, इसके मकर फरेब से, इसकी अय्यारियों और मक्कारियों से, इसकी चालबाजियों से तुम अपने आप को बचाओ। और हुआ वही कि शैतान के जाल में फंस करके हजरत हव्वा और उनके शौहर नामदार हजरत आदम अलैहिस्सलाम उस दरख्त के पास जाकर के उसके फल को खा लेते। नतीजा क्या होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से उनके जिस्मों से जन्नत के लिबास उतर जाते हैं और जन्नत के दरख्तों के पत्तों से अपनी शर्मगाहों को छिपाने लगते हैं। अल्लाह ने उनको जन्नत से निकाल दिया और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर कुछ ऐसे कलिमात का इल्का फरमाया, फताब अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, जिन कलिमात के ज़रिए से हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हजरत हव्वा ने अल्लाह से तौबा की, फताब अलैहि, तो अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल कर लिया। इन्नहु हुवल गफूर रहीम, बेशक हमारा रब हमारी दुआओं को सुनने वाला है, हमारे तौबा को कबूल करने वाला है। शर्त यह है कि बंदे अपने गुनाहों पर नादिम और शर्मिंदा होकर के अपने रब की तरफ रुजू करें, अपने परवरदिगार से इल्हा व दारी करें और अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर के अपने अल्लाह से तौबा करें। आप देखिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम से गलती हुई, जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने कौम वालों को 950 साल तक तबलीग करते रहे, उनको समझाते रहे, बुझाते रहे, अल्लाह का पैगाम उन तक पहुंचाते रहे, लेकिन उनकी कौम के बहुत थोड़े ही लोग उन पर ईमान लेकर के आए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत नूह को हुक्म दिया कि ऐ नूह तुम एक कश्ती बनाओ और उस कश्ती में अहले ईमान को सवार कर लो। क्यों, इसलिए कि अब तुम्हारी कौम पर अल्लाह का अजाब आने वाला है, तुम्हारी कौम ने तुम्हारी दावत को ठुकरा दिया है, तुम्हारे रब के पैगाम को तुम्हारी उम्मत ने ठुकरा दिया है, अब ऐसा होगा कि अल्लाह का अजाब तुम्हारी कौम पर आएगा। क्यों, नतीजा क्या था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगाम को, नबी के पैगाम को जब उम्मत ने ठुकरा दिया तो अल्लाह का अजाब उस कौम पर आया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कि कौम पर अल्लाह का आज़ाब बारिश की शक्ल में आया, आसमान से बूसलाधार बारिश, ज़मीन से बारिश, हर तरफ पानी ही पानी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती समंदर के अंदर तैर रही है, अहले ईमान उस कश्ती के अंदर मौजूद हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि उनका बेटा कनान समंदर के अंदर डूब रहा है। एक बाप को अपने बेटे से मोहब्बत होती है, देखा कि बेटा समंदर के अंदर डूब रहा है, शफ़क़त पितरी जोश में आई और उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ऐ अल्लाह मेरा बेटा कनान समंदर के अंदर डूब रहा है तो इसको बचा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन को हजरत नूह की यादा पसंद नहीं आई, फौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरिश्ता हजरत नूह के पास आता है और कहता है, ऐ नूह तुम उस चीज़ का अल्लाह से सवाल मत करना जिस चीज़ का तुम्हारे पास इल्म नहीं है, ये तुम्हारा बेटा ज़रूर है, इससे तुम्हारा खूनी रिश्ता ज़रूर है, लेकिन ये अल्लाह पर और तुम पर ईमान नहीं लाया है, इसलिए ये आज नजात नहीं पा सकता। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को फौरन अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैंने उस चीज़ का सवाल कर लिया, अपने रब से मैंने वो चीज़ मांग ली जिसको मुझे अल्लाह से नहीं मांगना चाहिए। फौरन उन्होंने अपने रब से दुआ की, अपने गुनाह पर उन्होंने तौबा की। आप देखिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से गलती हुई,
उन्होंने एक किबती को थप्पड़ मार दिया और वो मर गया। उनको अपनी गलती का एहसास हुआ, फौरन उन्होंने अल्लाह से तौबा की। इसी तरह से हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, जिन्हें मछली वाले नबी के नाम से जाना जाता है, वो अपनी कौम वालों को नसीहत करते रहे, अल्लाह के पैगाम को लोगों तक पहुंचाते रहे, लेकिन जब उनकी कौम उन पर ईमान नहीं लाई तो अपनी कौम वालों को, अपनी बस्ती को छोड़ करके दूसरे शहर की तरफ जाने लगे। समंदर के अंदर कश्ती के अंदर सवार है, समंदर में कश्ती पहुँचती है, कश्ती जो है हिचकोले खाने लगती है। मल्लाह ने मशवरा लिया, लोगों ने मशवरा दिया कि इसमें कोई गुनहगार इंसान शामिल है और कश्ती के अंदर सवार है। कुरान दादी की गई, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का जब नाम आया तो फैसला करने के बाद उनको उस कश्ती से निकाल करके समंदर के अंदर डाल दिया गया। समंदर के अंदर डाल दिया गया, एक मछली ने उनको निगल लिया और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैंने अपनी बस्ती को, अपने कौम वालों को अल्लाह के हुक्म के बगैर छोड़ करके दूसरी बस्ती की तरफ जा रहा था। फौरन उन्हें अपनी इस गलती का एहसास हुआ, अपने रब से दुआ की, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। उन्होंने दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन। ऐ अल्लाह, तू ही हकीकी माबूद है, तू पाक है, यकीनन मैं जालिम हूँ, मैं खताकार हूँ, मुझसे ये गलती हो गई है, ये गुनाह का काम हो गया है, मैंने तेरे हुक्म के बगैर मैंने अपनी बस्ती को छोड़ करके दूसरी बस्ती की तरफ जा रहा था। ऐ अल्लाह, मुझसे गलती हो गई है, ये गुनाह का काम हो गया है, ऐ अल्लाह अगर तुम मेरी इस गलती को माफ़ नहीं करेगा तो यकीनन मैं खताकार और गुनहगारों में से हो जाऊँगा। नतीजा क्या हुआ? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाई और उनको मछली के पेट से सही सलामत उनको बाहर निकाल दिया। तो दुनिया के तमाम इंसान खताकार हैं, चाहे वो एक छोटा इंसान हो या बड़ा इंसान हो। अल्लाह के हबीब का ये फरमान कि कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून, दुनिया के हर इंसान खताकार हैं, चाहे वो छोटे हो या बड़े हो, लेकिन उन खताकारों में, उन गुनहगारों में सबसे अच्छे और बेहतर लोग वो हैं जिनसे कोई गलती हो जाती है तो अपनी उस गलती पर वो नादिम और शर्मिंदा होते हैं और अपने रब की तरफ रुजू करते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह पसंद करता है और ऐसे लोग अपने रब के यहाँ महबूब और पसंदीदा होते हैं। मेरे भाई बुजुर्गों, गुनाह का हो जाना ये बड़ी बात नहीं है, हर इंसान से गुनाह के काम होते रहते हैं, चाहे छोटे गुनाह हो या बड़े गुनाह हो, लेकिन उन गुनाहों पर नादिम होना, शर्मिंदा होना और अपनी गलती का एहसास करना ये बड़ी बात है। ऐसे लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ पसंदीदा और महबूब है। जब इंसान गुनाह का काम करता है, जब इंसान कोई खता करता है, कोई गलती करता है, तो उसकी ज़िंदगी पर उसके असरात क्या मुरतब होते हैं? सबसे पहली चीज़ यह है कि इंसान का दिल जंग आलूद हो जाता है, उसके दिल पर एक सियाह धब्बा पड़ जाता है। सुनन इब्ने माजा और तिर्मिज़ी वगैरह की रिवायत है, अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि इन्नल मोमिना इज़ा अज़नबा कानत नुक्ततन सौदा फी क़ल्बिही। जब मोमिन बंदा कोई गुनाह का काम करता है, कोई खता करता है, तो उसके सीने पर, उसके दिल पर एक सियाह धब्बा पड़ जाता है। फ़इन ताबा व नज़ा व इस्तग़फ़रा सुक़िल क़ल्बुहू, अगर बंदे ने फौरन अपने रब से तौबा कर ली, इस्तग़फ़ार कर लिया और उस गुनाह को छोड़ दिया, सुक़िल क़ल्बुहू, तो उसके दिल पर लगे हुए उस धब्बे को अल्लाह पाक को साफ कर देता है। फ़इन ज़ादा ज़ादत हत्ता यलवा क़ल्बुहू, लेकिन जब इंसान गुनाह पर गुनाह करता है, खताओं पर खताएं करता है, मासियत पर मासियत करता है, तो उसका पूरा का पूरा दिल जंगालूद हो जाता है, सियाह हो जाता है। फ़ज़ालिकर रैन अल्लज़ी ज़करल्लाहु सुब्हानहू व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद कल्ला बल राना अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। इसी चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मुतफ़िफ़ीन के अंदर जिक्र फरमाया है कि उनका पूरा दिल सियाह हो चुका है, अब उन पर भली बातें असरअंदाज नहीं होती, किताब व सुन्नत की तालीमात उन पर असरअंदाज नहीं होती। कुरान के पैगाम को, नबी की तालीमात को एक कान से सुनते हैं और दूसरे कान से निकाल देते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, किताब व सुन्नत की तालीम यह है कि हम, जब हमसे कोई गुनाह का काम हो जाए, चाहे छोटा गुनाह हो, बड़ा गुनाह हो, फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करें। ऐसे लोगों को अल्लाह पसंद फरमाता है।
दूसरी चीज़ यह है कि जब हम गुनाह के काम करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको परेशानियों में, मुसीबतों में डाल देता है, हमारी दुनियावी ज़िंदगी को तंग कर देता है। और जब हम दुनिया के अंदर कसरत से नेक आमाल करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तालीमात पर अमल करते हैं, तो अल्लाह हमारी दुनियावी ज़िंदगी को भी खुशहाल बना देता है। और कल क़यामत के दिन अल्लाह हमको ऐसी जन्नतों के अंदर दाखिल फरमाएगा जिसके नीचे से नहरें जारी होंगी। अल्लाह का फरमान सूरह नहल के अंदर मौजूद है कि मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्था वहुवा मुमिन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा वलनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। जो लोग इस दुनिया के अंदर अल्लाह पर, रसूल पर ईमान लाने के साथ साथ कसरत से नेक आमाल करते हैं, सिर्फ नेक आमाल करना ये हमारे लिए निजात का बाइस नहीं है, या सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना ये हमारे लिए कामयाबी और कामरानी का बाइस नहीं हो सकता। अल्लाह ने फरमाया कि मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्था वहुवा मोमिन। ईमान की अल्लाह ने शर्त लगाई है कि ईमान लाने के साथ साथ अगर हम और आप इस दुनिया के अंदर कसरत से नेक आमाल करेंगे तो उसका बदला क्या होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी दुनियावी ज़िंदगी को भी सुधार देगा। वलनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। अल्लाह हमको इस दुनिया के अंदर भी खुशहाल रखेगा, हमारी परेशानियों को, मुसीबतों को, बलाओं को अल्लाह टाल देगा, और कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इसका बेहतरीन बदला हमको जन्नत की शक्ल में देगा। और अल्लाह फरमाता है सूरे ताहा के अंदर कि वमन आरदा अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी आमा वक़द कुंतु बसीरा क़ाल कज़ालिका अतत्का आयातुना फ़नसीतहा वकज़ालिकल यौम तुन्सा। अल्लाह फरमाता है कि जो लोग मेरी आयतों से रुगरदानी करते हैं, मेरी तालीमात से, मेरे अहकामात से, मेरे रसूल के बताए हुए तालीमात से रुगरदानी करते हैं, ऐसे लोगों की दुनियावी ज़िंदगी को हम तंगहाल कर देते हैं, उनको किस्म किस्म की बलाओं और परेशानियों में मुब्तला कर देते हैं। ओमन आरदान ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा। और ऐसे ज़ालिमों को, ऐसे गुनहगारों को, ऐसे खताकारों को, ऐसे पापियों को जो इस दुनिया के अंदर कसरत से गुनाह के काम करते हैं, उनके दुनियावी ज़िंदगी को हम तंगहाल कर देंगे, और कल क़यामत के दिन ऐसे गुनहगारों को हम अंधा करके उठाएंगे। वो ज़ालिम, वो गुनहगार, वो जहन्नमी, वो पापी कहेगा अरे अल्लाह आज तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया है, जबकि दुनिया के अंदर तूने मुझे देखने की सलाहियत दी थी। अल्लाह कहेगा तेरे पास मेरे पैगम्बर आए थे, मेरे रसूल आए थे, मेरी तालीमात तुझ तक पहुँचाई गई थी, लेकिन तूने उन तमाम तालीमात को बालाए ताक रख दिया, लिहाजा आज हमने भी तुम्हें भुला दिया। ये अल्लाह का फरमान हमको और आपको इस बात की तालीम दे रहा है कि मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, अगर हम इस दुनिया के अंदर कसरत से गुनाह के काम करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी दुनियावी ज़िंदगी को परेशान हाल बना देगा और हमको कल क़यामत के दिन अंधा करके उठाएगा। अगर हम और आप चाहते हैं कि हमारी दुनियावी ज़िंदगी सुधर जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इस दुनिया के अंदर खुशहाल रखे, तो हमको कसरत से नेक आमाल करने पड़ेंगे, अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तालीमात पर अमल करना पड़ेगा। आज हम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल का मुताला ज़रूर करते हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल के बताए तालीमात पर अमल नहीं करते। जरूरत इस बात की है कि हम कुरान के तालीमात को, नबी के पैगामात को समझें और उस पर अमल करें। अगर हम इस दुनिया के अंदर कसरत से गुनाह के काम करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी नेमतों को हमसे छीन लेगा। जिन नेमतों से अल्लाह ने हमको मालामाल किया है, जिन नेमतों से अल्लाह ने हमको नवाजा है, उन नेमतों से अल्लाह हमको महरूम कर देगा, उन नेमतों को अल्लाह हमसे छीन लेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा की मिसाल को बयान फरमाया है कि वकुलना या आदम उस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्ना वकुला मिन्हा रगदन हैथु शीतुमा वला तक़रबा हाज़िही शजरा फ़तकूना मिनज़्ज़ालिमीन। अल्लाह ने आदम को और हव्वा को अथॉरिटी दी थी जन्नत के अंदर कि जन्नत के अंदर जाओ, जिस तरह से चाहो रहो, जो दिल में आए खाओ और पियो, लेकिन इस दरख्त के करीब मत जाना, शैतान के बहकावे में आकर के उन दोनों ने जन्नत के उस दरख्त के फल को खा लिया। नतीजा क्या हुआ, अल्लाह ने उस अजीम नेमत से उनको महरूम करके दुनिया के अंदर भेज दिया।
तो अगर हम और आप भी इस दुनिया के अंदर अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए अहकाम से रुगर्दानी करेंगे तो अल्लाह ने हमको जो नेमतें दी हैं इस दुनिया के अंदर अल्लाह हमको उन नेमतों से महरूम कर देगा। अल्लाह हमको जो रोज़ी देने वाला है उन रोज़ी से महरूम कर देगा। अल्लाह हमारी उम्र में जो बरकतें देने वाला है उन बरकतों से महरूम कर देगा और हमें इस दुनिया के अंदर परेशान हाल रखेगा। इसलिए मेरे भाई बुजुर्गों, ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह का डर, अल्लाह का तकवा, अल्लाह की खशियत अपने दिल के अंदर पैदा करें। जहाँ भी रहें, जिस हाल में भी रहें, चाहे दिन का उजाला हो या रात की तारीकी और तन्हाई हो, हमें अपने दिल के अंदर अल्लाह का डर पैदा करना चाहिए। अगर हमारे दिलों के अंदर अल्लाह की खशियत पैदा हो जाए, अल्लाह का डर पैदा हो जाए, तो इंसान यकीनन गुनाहों से बच सकता है। अल्लाह के हबीब का फरमान, इत्तकिल्लाह हैथु मा कुंत, तुम जहाँ कहीं भी रहो, जिस हाल भी रहो, अल्लाह से डरते रहो। इन गुनाहों से बचने का इलाज और असबाब क्या है? सबसे पहली चीज यह है कि इंसान कसरत से अपने रब से तौबा और इस्तिग़फ़ार करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है कि वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मोमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ मेरे मोमिन बंदो, तुम अल्लाह से कसरत से तौबा और इस्तिग़फ़ार करो। जब तुम अपने रब से तौबा करोगे तो उम्मीद है, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारी खताओं को माफ़ कर देगा और तुम अपने मकसद में कामयाब और कामरा हो जाओगे। अल्लाह ने सूरह तहरीम के अंदर इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अन युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम अपने रब से कसरत से तौबा और इस्तिग़फ़ार करो, अपने गुनाहों पर नादिम और शर्मिंदा होकर के रब की बारगाह में हाजिर होकर के अपने परवरदिगार के सामने अपनी पेशानियों को झुका करके अपने माथों को टेक करके अपने रब से इल्हावादारी करके दिन के उजाले और रात की तारीकी और तन्हाई में अपने परवरदिगार से रो और गिड़गिड़ाओ, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर के अल्लाह से तौबा करो। यकीनन रब्बुल आलमीन हमारी खताओं को माफ कर देगा। वो रब पुकार पुकार के रात की तारीकी में और दिन के उजाले में हमसे इस बात की दरख्वास्त करता है कि आए मेरे बंदो, तुम मुझसे अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो, मैं तुम्हारी तमाम खताओं को माफ़ कर दूंगा। और अल्लाह फरमाता है कि युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। जब तुम अपने परवरदिगार से अपने खताओं की बख्शिश तलब करोगे तो अल्लाह तुम्हारी खताओं को माफ़ कर देगा और तुम्हें ऐसी जन्नतों के अंदर दाखिल फरमाएगा जिसके नीचे से नहरें जारी होंगी। और आगे अल्लाह ने फरमाया कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम। ऐ मेरे वो बंदो, जिन्होंने अपनी नफ्सों पर ज़ुल्म व ज़्यादती की है, खताओं पर खताएँ की हैं, गुनाह पर गुनाह किए हैं, तुम अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद मत हो, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, अल्लाह तुम्हारी तमाम खता को माफ कर देगा। इन्नल्लाह गफूर रहीम, हमारा रब तो बंदों की खताओं को माफ करने वाला है। और हमारे नबी जो बख्शे बख्शाए थे उनका तरीका यह था, सहाबे किराम का उस्वा यह है। नबी फरमाते हैं वल्लाह इन्नी लास्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैही फिल यौम अक्सर मिन 70 मर्रा। वो नबी जो बख्शा बख्शाया है उम्मत को इस बात की तालीम दे रहा है कि मैं कसरत से नेक आमाल करता हूँ, अफला अकूनु अब्दन शकूरा, ताकि मैं अल्लाह के नज़दीक और उसका मुकर्रब बंदा बन जाऊँ। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरी मिसाल ये है, मैं अपने रब से एक दिन में 70 से भी ज़ायद मरतबा अपनी गुनाहों पर अल्लाह से बख्शिश तलब करता हूँ, और एक रवायत के अंदर अहमियत वर्रा 100 से भी ज़ायद मरतबा अपने परवरदिगार से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करता हूँ। मेरे भाइयों बुजुर्गों, मेरी माँ और बहनों, ज़रा गौर कीजिए, अपने आमाल का मुहासबा कीजिए कि वो नबी जो बख्शा बख्शाया है वो एक दिन में 70 और 100 से भी ज़ायद मरतबा अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करता है। और हम उसी नबी के मानने वाले, उसी नबी के उम्मती, सर से लेकर पाँव तक खताओं में डूबे हुए हैं, सुबह से लेकर शाम तक गुनाह के काम करते रहते हैं,
झूठ बोलना, फ्रॉड करना, धोखा देना, चोरी करना, बेईमानी करना, डाकाजनी करना, ये तमाम आदतें आज हमारे अंदर पाई जाती हैं, लेकिन हमको इस बात का एहसास नहीं होता कि हम दिन में 5 मरतबा आकर के रब्बुल आलमीन की बारगाहों में अपनी जबीनी नियाज को खम कर सकें, अपनी पेशानियों को झुका करके अपने रब से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब कर सकें। मेरे भाइयों, बुजुर्गों, मेरी बाओं और बहनों, ज़रूरत इस बात की है कि हम रब की तरफ रुजू करें। रमज़ान का मुबारक महीना बरकतों का महीना है, रहमतों का महीना है, अल्लाह की तरफ रुजू करो और अल्लाह रब्बुल आलमीन से लौ लगा करके, अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करके अपने गुनाहों को माफ़ करा लो। ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, आज जिंदा है कल का भरोसा नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मौलाए करीम जब तक हमें इस दुनिया के अंदर ज़िंदा रखे, ईमान और इस्लाम पर ज़िंदा रखे। रब्बुल आलमीन, हम तेरे ख़ताकार तेरे गुनहगार बंदे हैं, अल्लाह तो हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे, अल्लाह तो हमारी बुराइयों को नेकियों में तब्दील कर दे। अल्लाह तेरा फरमान है कि तुम मुझसे इस्तिग़फ़ार करो, तौबा करो और दुआएँ करो। अल्लाह तेरी बारगाह में हाजिर होकर के अपने दामन को फैला करके, अपने हाथों को फैला करके, अपनी जबीन नियाज को खम करके अल्लाह तुझसे इस्तिग़फ़ार करते हैं। अल्लाह तू ही हमारी दुआओं को सुनने और कबूल करने वाला है, अल्लाह तुम्हारी ख़ताओं को माफ़ कर दे। आमीन। तकब्बल या रब्बुल आलमीन। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।